शहर के बीच अचानक आसमान फट गया और उसमें से उतरा एक खतरनाक दुश्मन वोल्टेज लॉर्ड जो बिजली की ताकत से पूरा शहर जलाना चाहता था। वहां मौजूद थे फ्लैश, आयरन मैन और बैटमैन। वोल्टेज लॉर्ड ने बिजली के तूफान से सड़कों को तहस नहस कर दिया। फ्लैश ने अपनी स्पीड से लोगों को सुरक्षित जगह पहुंचाया। आयरन मैन ने अपने सूट से एनर्जी ब्लास्ट करके उसके वार को रोका और बैटमैन ने हाई टेक इलेक्ट्रो गैजेट से उसकी शक्ति को मापने की कोशिश की। लॉर्ड ने बिजली का विशाल गोला बनाकर हमला किया, लेकिन बैटमैन ने एक एम्प डिवाइस एक्टिव कर दी जिससे उसकी ताकत अस्थिर हो गई। फ्लैश ने तेजी से उसके चारों ओर घूमकर उसकी ऊर्जा फैलाई और आयरन मैन ने अंतिम यूनिबीम फायर किया जिससे वो फटकर खत्म हो गया। शहर फिर से रोशनी से भर गया और तीनों हीरो एक साथ खड़े होकर मुस्कुराए।